द हार्ट साउंड्स, कि कौन कौन सी जो है हार्ट साउंड होती है हमारे हार्ट बीट के दौरान, जो ऑडिबल होती है ना, जो हम स्टेथोस्कोप की हेल्प से जो है हम सुन सकते हैं ना इजिली। तो नॉर्मली देयर आर 4 हार्ट साउंड, हमारे हार्ट में जो है 4 हार्ट साउंड जो है जनरेट होती हैं, बट आउट ऑफ 4 2 आर ऑडिबल बाय प्लेसिंग स्टेथोस्कोप ऑन द चेस्ट। 2 जो है दे आर ऑडिबल बाय प्लेसिंग स्टेथोस्कोप ऑन द चेस्ट। तो आउट ऑफ 4 2 जो है वो ऑडिबल हैं, जिसको हम स्टेथोस्कोप की हेल्प से इजिली सुन सकते हैं बाय प्लेसिंग स्टेथोस्कोप ऑन द चेस्ट। तो वो 2 हार्ट साउंड हैं, कैसे जनरेट होती हैं, वो उनके नाम क्या क्या हैं? आउट ऑफ 4 2 आर ऑडिबल एंड दोज 2 कौन सी हैं? लब एंड डप। तो लब एंड डप की आवाज जो है हमारे हार्ट में से हम सुन सकते हैं ना। तो लब वाली हार्ट साउंड कब प्रोड्यूस होती है? जैसे ही क्लोजर ऑफ द एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व,